بعض فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم شهر رمضان الذي أنزل فيه القرآن صدق الله مولانا العظيم وبلغنا رسوله النبي الكريم الأمين إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اس کا شکر ادا کرنے کے لیے ہمارے پاس الفاظ نہیں اور میں ہر روز سبق سے پہلے تھوڑی سی گفتگو آپ کی اس موضوع کے مطابق آپ کی تربیت کے لیے پیش کرتی ہوں اپنی اصلاح کے لیے پیش کرتی ہوں تاکہ ہم جو قرآن کریم کے ساتھ وابستہ ہوئے ہیں اس کی عظمت اور ہمارے دلوں میں بڑھ جائے اور ساتھ ساتھ ہمارا چیک ہوتا رہے کہ ہم ہر روز جو ایفرٹ کر رہے ہیں اس میں عمل کا کتنا عمل دخل ہے. کل ہماری گفتگو کس ٹاپک پہ تھی؟ ماشاءاللہ دعا پہ, اور دعا کے مختلف پہلو اور اس کے فوائد میں نے آپ کے سامنے ذکر کیے. اور یہ کہ رمضان کو معیار بنایا گیا ہے, آپ جس طرح اس کو گزار لیں گے یہ پورے سال کے لیے کفارہ بن جائے گا اگلے رمضان کا. آپ جو جو رمضان کے بعد نیکیاں کرنا چاہتے ہیں ان کی عادت رمضان میں ڈال لیں, اللہ سات سال آپ کو توفیق دے گا. یہ بات بھی شامل تھی نا جی. تو اس نیکی پر مجھے محفل کے بعد کسی عزیزہ نے میسج کیا. میں بچوں کے یا خواتین کے میسج اس لیے شیئر کرتی ہوں آپ سے کہ آپ کا جذبہ اور زیادہ ہو. وہ بھی ہم میں سے ہی لوگ اٹھتے ہیں نا جو یہاں سے سن کے جاتے ہیں, تو اللہ کتنا فضل کر دیتا ہے ان پہ. تو یہ بات ہمارے لیے بہت بڑی فخر کی بات ہے, اور ہمارے لیے گویا ایک گارنٹی ہے اللہ کی بارگاہ سے بخشش کی اور ہماری کوششیں قبول ہونے کی. تو انہوں نے میسج کیا کہ ہم کالج اور یونیورسٹی کی بس میں روزانہ جاتے ہیں, یقیناً وہ طالبہ ہے کوئی یونیورسٹی جانے والی, مجھے نام کا نہیں پتہ, مجھے نہیں پتہ کون ہے, میں آپ کا میسج شیئر کر رہی ہوں. تو انہوں نے لکھا کہ بھئی ہم روزانہ جب یونیورسٹی کی بس میں جاتے ہیں تو عام معمول اور عادت کے مطابق ہماری بس میں بھی روز گانے ہی لگتے تھے. تو جس دن سے میں نے 7 روزہ کورس کیا ہے, حضور رمضان کیسے گزارتے جب کورس کیا ہے, اس دن کے بعد سے ہم نے اپنی گاڑی میں گانے لگنے بند کروا دیے اور روزانہ ہماری گاڑی میں آتے جاتے اب نعتیں لگی ہوتی ہیں. کتنی بڑی اچیومنٹ ہے. اور یہ ہزار ہاں نہیں لاکھوں کروڑوں بار اللہ کا شکر ہے کہ اگر ہماری نوجوان بچیاں, میں نے کل کیا کہا تھا کہ ہماری نوجوان نسل نیک پرہیزگار ہونا چاہتی ہے مگر انہیں گائیڈ لائن کا ماحول نہیں ملتا. اب وہ یونیورسٹی جانے والی بچیاں جو کئی سالوں سے جاتی ہیں, جاتی ہوں گی جاتی رہیں گی, مگر وہاں انہیں اساتذہ میسر نہیں آئے کہ وہ ان کو یہ سمجھا سکتے کہ آپ کے آنے جانے کا طریقہ کیا ہونا چاہیے, آپ کے کان اللہ نے کس لیے بنائے ہیں. لیکن 7 دن کے اندر جو رمضان کے استقبال میں چیزیں سیکھی, وہ 12-14 سال پڑھنے والی بچیاں جو وہاں نہیں سیکھ سکیں وہ 7 دن میں سیکھ گئیں. آج میں نے ابتدائی گفتگو کا ٹاپک یہی بنایا ہے, اس عزیزہ کا میسیج ہی آج کا میرا یہ ٹاپک ہے آغاز کا. آپ یہ دیکھیے کہ جب ایک اچھا ماحول, نیک نیتی اور اچھی تعلیم کا انتخاب کر کے جب ہم اپنی نوجوان نسل کو وہ ڈیلیور کرتے ہیں, ان کو سناتے سکھاتے اور سمجھاتے ہیں, اور آقا مولا حضرت محمد الرسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم کا اسوہ حسنہ, آپ کی سنت مبارکہ, آپ کے معمولات مقدسہ کو ان کے سامنے رکھتے ہیں, تو
तो जिस बंदे ने कलिमा पढ़ा है वो टोटली इनकार कैसे कर सकता है? थोड़ा हो या ज्यादा ये अलग बात है, लेकिन ईमान तो अंदर है ना, उसका फायदा तो है। हाँ, बात ये है कि कभी हमारा तरीका नाकिस होता है, कभी अगले बंदे का दिल सख्त होता है। जुमले पे गौर कीजिए, कभी सिखाने में हमारा तरीका नाकिस होता है, कभी सुनने वाले का दिल ज्यादा सख्त होता है। तो फिर कभी हमें अपना तरीका ज्यादा मुअस्सर करना चाहिए, और अगर आगे दिल सख्त है तो उस पर मेहनत ज्यादा करनी चाहिए। छोड़ देने से मामलात हल नहीं होंगे और माशरे के अंदर दीन की तालीम नहीं आएगी। जब हम इस लगन के साथ लगे रहेंगे, मैंने वहां पर हजूर रमजान कैसे गुजारते कोर्स में भी एक टर्म यूज की थी, मांझने वाली जी, मांझने वाली। तो मांझने का मतलब क्या होता है कि जोर लगाओ, जितना साफ हो गया बाकी छोड़ दो। कोई अकलमंद औरत ऐसे नहीं करती, वो ये समझ दिया कि जितना जोर लगाया वो भी जाया जब तक पूरा देखता चिट्टा नहीं होगा, है कि नहीं? तो ये मांझना है ना भाई, तो फिर हमें भी उस वक्त तक मांझते रहना चाहिए और कोशिश करते रहने चाहिए जब तक हमारे सामने वाला दिल चमक ना हो। तो नौजवान कौम कोई भी है, वो बेटों की है या बेटियों की, अगर उन्हें पाकीज़ा माहौल मुयस्सर आ जाए तो बूढ़ों की निस्बत उनके अंदर चमकने की सलाहियत ज्यादा हो। तो अब जो आपको मुझे और हमारे जैसी और बहुत सी वो ख़वातीन जो शायद हमारे पास नहीं आ सकती और आज की टेक्नोलॉजी से फ़ायदा उठाते हुए घरों में इस वक्त लाइव भी हमें सुन रही हैं, बाद में यूट्यूब से बयान देकर भी वो मोहब्बत और शौक से सुनती हैं, ये सारी सहूलत का सबब क्या है? इस सारी तबलीग का सबब क्या है? ये सारा मौका हमें मुयस्सर कहाँ से आया? इस सारी बरकत के पीछे, इस सारी तहरीक के पीछे अल्लाह का ये घर है। हम बाहर निकलते हैं तो या आपकी खुशी या लोगों की तरगीब के लिए निकलते हैं, ज़ाती तौर पे हमें कोई मोहताजी नहीं बाहर निकलने की। याद रखिए कि अल्लाह के घर में टूटे पत्तों वाली चटाई और अल्लाह के घर से बाहर मखमली फर्श, शानदार एसी, शानदार सोफे, कोई कंपैरिजन नहीं रखते। अल्लाह के हाँ इस जगह की टूटी चिटाइयों की वैल्यू वो है जो आज दुनिया में हमारे शानदार एयर कंडीशन रूम्स, हॉल्स और शानदार नशिस्तें, सोफे और मखमली कारपेट्स की जो हैसियत आज हमारी नजर में है ना, इससे ज्यादा अल्लाह की नजर में ये सब कुछ है। और हम कौन थे, हमें कौन जानता था? ये सब इज्जतें, ये सब वाकफियतें, ये लोगों के अंदर पहचान और शनासाई, ये ही टूटे हुए पत्तों और चिटाइयों और रेत के जर्रों ने तो दिलाई है। ये असल हमारा मरकज है, हमारे दीन का मरकज है, और हम करोड़ हाँ शुक्र गुजार हैं अपने असलाफ और उन उलमाए किराम के जिन्होंने मुस्तफ़ा करीम के दीन की अमानत को उठाया और अगले ज़मानों में आके मदरसों और जामियात की सूरत में उसको कायम रखा, उसको एक मरकज दिया, और उन मरकजों की वजह से आज 1450 साल के बाद भी दीन ऐसे तरोताज़ा है जैसे आज पौधे को पानी लगाया और गुलाब के लिए। ये हमारी इज्जत, ये जामियात, ये मदरसे हमारी शान, ये हमारी पहचान, ये हमारा वक़ार, ये हमारी ज़रूरत, ये हमारी निजात, और ये अल्लाह के यहाँ हमारी सुरखरुई का ज़रिया है। मैंने एक फ़र्क आपके सामने ज़िक्र किया किसी अजीज़ा का, 7 दिन उसने मुस्तफ़ा की मजलिस में बैठ के मुस्तफ़ा की बातें सुनी,
गाने सुनने बंद हो गए, 14 साल की तालीम में वो बंद नहीं हुए। ये क्या दावत फिक्र है हमारे लिए? वही जिसका मैं अक्सर तस्किरा करती हूँ, हमारी बच्चियाँ तालीम हासिल करें, इतनी तालीम हासिल करें कि दुनिया में उनका नाम रोशन हो, जिंदगी के हर शोबे में हमारी बच्चियों की सलाहियतें नजर आए, काबिलियत नजर आए, वो काम करती नजर आए, पाकिस्तान को, अपने मुआशरे को, अपने दीन को उरूज पर ले जाएं। ना इस्लाम मना करेगा, कुरान मना नहीं करेगा, अल्लाह का दीन, अल्लाह के रसूल मना नहीं करेंगे। मना कहाँ करेंगे? जब उन तालीमात का माहौल और उन तालीमात के हासिल करने का तरीका गलत होगा। यहाँ इस्लाम एतराज करेगा, कुरान उसका इनकार करेगा, रसूलुल्लाह उसको मना करेगा। तो हमें किस चीज़ की ज़रूरत है? हम एक तोड़ा सीमेंट और मामूली सी रकम जमा कर करके ये सब बनाने और तैयार करने की फिक्र क्यों कर रहे हैं? इसलिए कि यही वो मरकज है, यही से मुराद है कि हर वो मरकज जो कुरान का मरकज है, हर वो मरकज जो सुन्नत मुस्तफ़ा का मरकज है, जब हम उसको आज के दौर की ज़रूरत के मुताबिक तैयार करके उस दर्जे पे ले जाएंगे कि हमारी बेटी प्राइमरी स्कूल से लेके यूनिवर्सिटी तक के लेवल की तालीम हासिल करना चाहती है तो वो इसी छत के नीचे करे, फिर क्या होगा? फिर जब वो फारिग होगी ना, फिर वो प्रोफेसर भी होगी, वो इंजीनियर भी होगी, वो उस्ताद भी होगी, वो डॉक्टर भी होगी, मगर इन सब के ऊपर एक मुत्तकी परहेजगार औरत भी होगी। वो जिस जगह पे नजर आएगी उसका हुलिया सैयदा फातिमा की याद दिलाएगा, उसका इल्म सैयदा आयशा की याद दिलाएगा, उसकी सखावत, उसका दौलत के साथ ताल्लुक जेबें भरने वाला नहीं, बैंक बैलेंस बढ़ाने वाला नहीं, लोगों को लूटने वाला नहीं, सैयदा खदीजतुल कुबरा वाला हो। तो फिर हमें कितनी जरूरत है इन घरों को मुकम्मल करने की, कितनी जरूरत है इन पे खर्च करने की? ना सारी जिंदगी खुद को बेच कर भी मैं अकेले इसको बना सकती हूँ, ना आप में से कोई बंदा उठ के दावा कर सकता है कि ये मेरी आज के बाद जिम्मेदारी होगी, कोई नहीं कर सकता। इसको हम कैसे कर सकते हैं? इसी तरह जैसे पहले कर रहे हैं। कैसे? कैसे? मिलके। लेकिन मिलके इस तरह नहीं कि साल के बाद जब कभी 500 की गुंजाइश हुई, जब कभी 100 की हुई, जब कभी 1000 की हुई, तो फिर तो हमारी जिंदगी गई इसको बनाने में, तो लोग तालीम कैसे हासिल करेंगे? हमारी बच्चियां परहेजगारी की तरफ कब आएंगी? फिर हम अपनी ये जिम्मेदारी अदा करके अल्लाह के यहाँ सुरखरू होके कैसे जाएंगे? हमें अपनी तरजीह बदल कर, वो कहते हैं ना कि रुपये में से रुपया बचा के, निवाले में से निवाला बचा के, जब तक हम काम नहीं करेंगे उस वक्त तक हम ये पाकिजगी, ये अजमत अपनी औलादों को, अपनी बेटियों को नहीं दिला सकते। अगर आप अपनी जिंदगियों का कफारा अदा करना चाहते हैं, माएँ, ये माओं की खिदमत में मेरा जुमला है, अगर आप इल्म नहीं सीख सके, कुरान अच्छा नहीं पढ़ सके, नमाज के अहकाम, रोज़े के अहकाम जिंदगी में किसी ने नहीं सिखाए, बहुत सारी जिंदगी ज़ाया हो गई। पता नहीं हम क्या कर रहे हैं, पता नहीं कहाँ से ठीक कर रहे हैं और कितना गलत कर रहे हैं, हमें कुछ अंदाज़ा नहीं होता। हमारे पास बेहतरीन तरीका जो कफ़ारा अदा करने का है वो क्या है? एक तो ये कि हम जिंदगी के जिस साल में भी हैं अपने आप को जोड़ लें। कहाँ कहाँ जोड़ लें? दीन के साथ। कैसे जोड़ेंगे? किसी सड़क पे चलता कोई बंदा आपको दीन नहीं सिखाएगा, दीन के लिए किसी मरकज में तो जाना पड़ेगा, किसी साहिब इल्म के पास जाना पड़ेगा, और उसका एक निज़ाम होगा जिसके तहत वो आपको सिखाएगा। तो अपने आप को किसी भी उम्र में आप हैं जोड़ लें। आप सबको मुबारक है कि आपने अपने आप को जोड़ा हुआ है। आपको देख के लोग हैरान नहीं होते
कि सारा महीना बड़ी हिम्मत है आपकी, रोजा रख के आप चली होती हैं। वो जो वाहियात बात करने वाले हैं वो तो अपनी जगह पे अपनी बदनसीबी को रोते हैं ना, लेकिन हकीकत और हदायत को समझने वाला बंदा आपकी समझ पे रश्क करता है कि नहीं करता, आपको दाद देता है कि नहीं देता। एक कहाँ वो वक्त था कि थोड़ा सा ज्यादा काम करने पे औरत हर बंदे को बताती रहती थी मेरा रोजा है, तो रोजे ना लेने काम करने पैंदे ने जान निकल जाती। और एक हर रोज कितनी मोहब्बत से आप काम खत्म करते हैं, कितनी जल्दी काम निबटते हैं, और कितनी जल्दी आप अपने महबूब की बातें सुनने के लिए उस इश्क में जाके गाड़ियों में बैठ जाते हैं। तो जुड़े हुए हैं ना आप, एक तरह से आपने खुद को जोड़ लिया है। अब इस जोड़ने को कितना मजबूत करना है कि कोई झटके दे के भी तोड़े तो वो तोड़ ना सके, इतना जुड़ जाए। और फिर उस जुड़ने के जो तकाजे हैं वो ये हैं कि हम सिर्फ ये नहीं करें कि बस रमज़ान आएगा, रबीउल अव्वल आएगा, महाना महफिल आएगी, आएंगे बैठेंगे चले जाएंगे और कुछ याद ही नहीं रहेगा। नहीं, जुड़ने के तकाजे ये हैं, एक तो ये आप जो सुने, कल क्या अर्ज किया था मैंने, बल्लिगु अन्नी वलौ आया, एक जुमला, वो पंजाबी में कहते हैं ना गल सुन ली तो पचदी नहीं, यह आपकी टर्म इस्तेमाल कर रही हूँ ना, आपको अच्छी तरह समझ आए। तो आप अपनी आदत ऐसे बना लें कि रसूलुल्लाह की बात सुने फिर पचे ही ना, जब तक उसको डिलीवर ना कर ले, जब तक 5-7 औरतों को बता ना ले वो पचे ही ना, अपनी आदत यूं बना ले, आप देखें फिर आपको जीने का लुत्फ कितना है। एक जोड़ने का तरीका ये, यूं जोड़े अपने आप को रसूलुल्लाह के दीन के साथ। अब दूसरा जोड़ने का तरीका क्या है कि जहां से आपको इल्म मिल रहा है वहां लोगों को जोड़ते जाएं, वहां लोगों को जोड़ते जाएं। आपने कभी परिंदों को देखा, परिंदों को, कबूतर चिड़िया, जब हम उनको दाने फेंके ना, दाने डाले, तो वो दाने खाते हुए एक खास आवाज निकालते हैं, जब उसमें झपटते हैं ना आके तो आवाजें निकालते हुए आते हैं, ये क्या है, ये ऐलान है कि असी आ गए हैं तुसी भी आ जाओ। हाँ, ये ऐलान है और ये अल्लाह ने उनकी फितरत बनाई है। एकदम से आप देखेंगे खाली छत के ऊपर आप जाके दाने डाल दें, किसी खाली जगह पे डाल दें, एक दो परिंदा आएगा तो वो आवाजें निकालता हुआ आएगा और बाकी उनके हम जिन्स उन आवाजों को पहचान लेंगे कि दावत मिल रही है। तो आप देखेंगे कि फौरन देखते ही देखते बहुत सारे परिंदे इकट्ठे हो जाते हैं, खासतौर पे कबूतर चिड़िया, इनकी ये फितरत है। क्या मतलब है, वो अकेले नहीं खाते, तो हमें कोई अच्छी प्लेट मिल जाए तो ऐसी कंड करके बह जाए। तो रसूलुल्लाह के दस्तरखान पे आवाजें निकाल के सबको बुलाओ, उन चिड़ियों और कबूतरों से सीखो, ये जन्नत का दस्तरखान है, यहाँ आपको जन्नत के मेवे, जन्नत के खाने दिए जा रहे हैं, यहाँ खाने के लिए सबको बुलाओ, गली में गुजरते हुए बुलाओ, घरों में जाके बुलाओ, टेलीफोन करके बुलाओ, दावत देते जाओ, सबको बताते जाओ कि हमें जो मिल रहा है वो तुम भी लेने के लिए आ जाओ। एक तरीका जुड़ने का ये है। तीसरा तरीका जुड़ने का ये है कि आप कायनात में सबसे अफजल, सबसे महंगी और सबसे वैल्यूएबल चीज जो सीख रहे हैं वो क्या, अल्लाह का दीन। हमारा घर पुराना हो, नामुकम्मल हो, पैसा पैसा जोड़ के हमारी ख्वाहिश क्या होती है, फलांका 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 फलांका, सबके घर इतने अच्छे तो मेरे घर का तो कोई हाल ही नहीं, कमेटी डालो, पैसे बचाओ, जेवर बेचो, कम से कम सामने सामने से तो अच्छा कर लो, ड्राइंग रूम ही अच्छा बना लो, होती है ना कोशिश। तो जहां से कायनात भर की दौलत हमें मिल रही है उसके साथ जुड़ने का एक तरीका ये भी है कि वो हमारी इज्जत हो।
क्या हो? इज्जत हो। मैंने पहले भी पिछले दिनों मिसाल दी थी कि जहाँ पे लोग होते हैं ना, बरादरियाँ होती हैं, तो बरादरियाँ एक दूसरे के मुकाबले में अपने दारे, अपनी जनाजगाहें वो एक दूसरे से बढ़ चढ़ के बनाते हैं कि नाम हमारा हो, इज्जत हमारी हो। वो पूरी बरादरी की इज्जत होती है कि फलां बरादरी का दारा वो तो बड़ा कमाल है, तो दूसरे वो फिर अपना मुंह सुरख कैसे करते हैं। माशाल्लाह, समझदार लोग हैं, समझ जाते हैं। तो हमें वो जगह जहां गपशप करनी है, जहां हुक्के पीने हैं, जहां बातें करनी है, जहां गीबतें करनी है, हमें उनके बनाने की फिक्र और वहां पे हमारी इज्जत हो। तो वो घर, वो जगह जिसके सदके हमें जन्नत के महलात मिलने, हम उसको महल नहीं बनाएंगे। हाँ, तो फिर उसकी तरफ हमारी तवज्जो और जुड़ने का एक ये तरीका हमारा बड़ा मजबूत होना चाहिए, ताकि हम दुनिया में फख्र कर सकें। फख्र वो करें कि आपके फख्र पे फिर फरिश्ते भी फख्र करें। क्या फख्र? कि जब भी आप यहां से गुजरें, आपका देखकर दिल चौड़ा हो जाए, सर बुलंद हो जाए, और फिर हम जब दुनिया से चले जाए तो हमारे पीछे इस घर से मोहब्बत करने वाले वो फिर हमारी मेहनतों को याद करें कि उन लोगों ने अपनी मेहनतों और मोहब्बतों के साथ ये हमारी नस्लों के लिए एक बहुत बड़ा एजाज और बहुत बड़ा कारनामा किया है। तो क्या वाइद है कि कयामत के दिन अल्लाह हम सबको इसी के अंदर बिठा के पुल सरात पार कर। हमने इसकी शटरिंग, इसकी नामुकम्मल काम, इनको छोड़ के नहीं मरना, ये अहद कर ले। हमने जाके अल्लाह को बताना है कि हम पीछे कुछ करके आए, और इसी तरह दुनिया से गुजर गए तो फिर जाके क्या बताएंगे। अब ये जुड़ना, जो ये तरीका जोड़ने का है, ये इतना फायदार होगा, आप भी जुड़ेंगे, आपकी नस्लें भी जुड़ेंगी। आप यहाँ बहुत सारी बच्चियों को खड़ा करें, ये जो हमारी तालिबात हैं, इनमें बहुत सी बच्चियाँ वो उठेंगी जिनकी माएँ आज से 15 साल 16 साल पहले यहाँ पढ़ कर गई, जुड़ गए ना, ये ताल्लुक जुड़ गया ना, ये ख़त्म होने वाला नहीं। जिस वक्त वो तालिबात थी और उनके बड़े कहते थे ना कि इंशाल्लाह इनकी नस्लें भी यहाँ पढ़ेंगी, तो हैरानगी होती थी कि हमारी ज़िंदगी में वो वक्त आएगा, और आज वो वक्त आ गया। कितना बड़ा बेनिफिट है, कितने बड़े फख्र की बात है। आज माँ भी इस बात पे फख्र करती है कि ये मेरी दरसगाह, और बेटी भी फख्र करती है ये मेरी दरसगाह, और आगे जो बच्ची उसकी गोद में आई है उसको भी वो सिखा रही है कि तुमने भी बड़े हो गए यहाँ। ये कैसा जुड़ना है, ये क्यामत तक चलेगा। तो जब हम इसको तैयार करेंगे, इसको बनाएंगे, तो बहुत जल्दी वो वक्त अदा ले आएगा जब हमारी नौजवान बच्चियां यूनिवर्सिटी पढ़ेंगी, कॉलेज की तालीम हासिल करेंगी, लेकिन उनके सर के ऊपर चादर तहीर होगी, चादर फातिमा होगी। वो पाकिजगी के माहौल में, पर्दे के माहौल में, अपने जैसी औरतों के शागिर्दी में बैठकर या बापर्दा शागिर्दी में बैठ के दुनिया को बताएंगी कि यूनिवर्सिटीज ऐसी भी होती हैं। तो ये आपके लिए बड़ी आसानी नहीं हो जाएगी? हाँ, तो फिर हम सबको मिल के इस आसानी को तैयार करना है। ये हम जब इसके लिए जुड़ जाएंगे तो कल एक बच्ची का मैसेज आया ना, फिर आपकी हर बच्ची उठ के फख्र से बताएगी, हर बच्ची फिर फख्र से बताएगी कि हमारे कानों में तकलीफ शुरू हो जाती है जब गाना सुनते हैं, जब बाजे और ढोल की आवाज़ सुनते हैं तो हमारे सर में दर्द हो जाता है, ये वक्त आ जाएगा। आप ये मेरा जुमला लिख के रख लीजिए, अगर आपने मोहब्बत से ये काम करके अपने बच्चों की मुस्तकबिल के लिए इस जगह को शानदार बना लिया, ना सिर्फ ये कि हम सब की बख्शिश, अल्लाह की खुशनूदी
रसूलुल्लाह की शफाअत बल्कि हमारी आने वाली नस्लें समर जाएंगी। तो हम तो ये कोशिश करते हैं, आप देखिए कि मैं अस खुद अल्लाह की तौफीक से अपने पूरे ख़ानदान के इसाले सवाब के लिए जब हर साल एहतमाम करती हूँ तो मेरी जहाँ तरजीह होती है कि मैं उसमें से कुछ अपनी बच्चियों को जो इनकी ज़रूरियात है उनको हिस्सा दे के उसमें शामिल करूँ, कुछ सबको खाना खिलाकर उस तरीके से अपने बुज़ुर्गों की रूह को खुश करूं और कुछ उनके लिए सदका जारिया यहाँ डालकर उनकी रूह को खुश करूं कि जो हम खाएंगे वो तो चले वक़्त और गुज़रा और ख़त्म हो जाएगा लेकिन जो किसी के इसाले सवाब के लिए यहाँ लग जाएगा, चाहे वो रसूलुल्लाह की ज़ात हो, चाहे असहाबे पाक की ज़ात हो, चाहे अज़वाज़े मुतहरात की ज़ात हो, चाहे बुज़ुर्गाने दीन की ज़ात हो, चाहे हमारे ख़ानदान के लोगों की ज़ात हो, हम जब उनके नाम के इसाले सवाब के लिए सदका जारिया में दे देंगे, ईंट लग गई, सीमेंट लग गया, बल्ब लग गया, पानी का इंतज़ाम हो गया, जब तक चलेगा आप दुनिया में हूँ या ना हूँ उन सब के लिए इसाले सवाब। तो अल्लाह ने हमें ये बहुत बड़ा प्लेटफॉर्म दिया है जहाँ मल्टी वेज में हम अल्लाह की खुशनूदी के लिए अपने अजीज़ों के लिए सदका जारिया कायम करके उसकी रज़ा हासिल कर सकें। तो मुझे उम्मीद है कि आप हर अपनी बेटी के लिए चाहेंगे कि उसके लिए पाकीज़ा माहौल में तालीम का आगाज़ हो जाए और इसी तनाजुर में ये भी नोट कर लीजिए कि रमज़ानुल मुबारक में हमारे नए साल के दाखिले शुरू हो जाते हैं, हम जानबूझ के 15 रमज़ान से आगाज़ करते हैं लेकिन दाखिले अभी शुरू हो चुके हैं, बाकायदा तौर पे 15 रमज़ान से उसका आगाज़ हो जाएगा रजिस्ट्रेशन का। और रमज़ानुल मुबारक में हर साल की तरह 30 या 29 रमज़ान तक जब तक हमारी महाफिल हैं जितने एडमिशन होंगे वो बग़ैर फीस के होंगे और रमज़ान के बाद जो एडमिशन होंगे वो अपने मामूल के मुताबिक फ़ीस के साथ होंगे। ये आपकी इत्तला आपके ब्रोशर्स के ऊपर भी लिखी हुई है और मैंने खुद भी आपको पेश कर दी है और इसकी ज़रूरत और फजीलत भी आपके गोश गुजार कर दी है। आज की इस गुफ्तगू को इस पॉइंट ऑफ व्यू से सोचिए भी, इस पर अमल भी कीजिए और अपने आप को काबिल फ़ख्र बनाने के लिए तैयार कीजिए और सोचिए कि हमने कितनी जल्दी अपने लिए इस सदका जारिया को मुकम्मल करना है। आज जितनी नेमतें मिल रही हैं आपको इसकी वजह से मिल रही हैं तो फिर हमारा शुक्र करने का अंदाज़ भी यही है और ख़ास तौर पे इस माह मुबारक में जब रब्बे ज़ुल जलाल हमें नवाजता है और इस माह मुबारक की बरकत से हर पल हर घड़ी हमारे ऊपर बारिशें होती हैं तो फिर हमें इस महीने का भी शुक्र अदा करना चाहिए ये कह के कि जो कुरान और जो किताब और जो रोज़े अल्लाह ने हमें अता किए उनकी शान क्या है कि ये पैगाम रब्बे अनाम अल्लाह अल्लाह ये पैगाम रब्बे अनाम अल्लाह अल्लाह मुबारक है माहे सयाम अल्लाह अल्लाह मुबारक है माहे सयाम सोम एक रोज़े को कहते हैं सयाम माहे सयाम रोज़ों का महीना मुबारक है माहे सयाम अल्लाह अल्लाह इसी माहे अकदस में नाजिल हुआ है। अब आपको खुशी होती होगी ना कि हर रोज़ वो हमारे हाथ में होता है, मोहब्बतें बढ़ रही हैं, ताल्लुक बढ़ रहे हैं। इसी माह अकदस में नाजिल हुआ है वो रब का अनोखा कलाम अल्लाह अल्लाह फजीलत है कुरान में इसकी आई किसकी कुरान तो खुद कुरान है, कुरान में किसकी फजीलत आई है उसकी भी और रमज़ान की भी। फजीलत है कुरान में इसकी आई अजब इसका है एहतराम अल्लाह अल्लाह। सुनो मोमिनो फर्ज रोज़ा है तुम पर ये देता है तकवे का जाम अल्लाह अल्लाह ये देता है तकवे का कुतिबा अलैकुमुस्सियाम कमा कुतिबा अलल्लज़ीन मिन क़ब्लिकुम लअन्नकुम तत्तकून ये देता है तकवे का जाम अल्लाह अल्लाह। सिला है कि नेकी का है 700 तक एक नेकी करो 700 के बराबर सवाब। सिला है कि नेकी का है 700 तक
अताअत का ये एहतमाम अल्लाह अल्लाह, हजारों महीने से बेहतर है एक शब्द, हजारों महीने से बेहतर है एक शब्द, शबे कदर का ये मकाम अल्लाह अल्लाह। बरस कर घटा रब के लुत्फ़ो करम की, सहरी इफ्तारी नींद जागना चलना फिरना सब क्या है, रहमत ही रहमत। बरस कर घटा रब के लुत्फ़ो करम की, मज़ा देती है सुबह शाम अल्लाह अल्लाह। और नसीहत ये है, करो कदर रमज़ान की मोमिनो तुम, करो कदर रमज़ान की मोमिनो तुम, ये रैयान का है पैगाम अल्लाह अल्लाह। ये रैयान आज तो मौजूद नहीं है महफिल में, लेकिन ये रैयान वो रैयान है जिस पे उसका नाम रखा गया है। ये कौन सा रैयान है? ये बाबुर रैयान है, ये जन्नत का एक दरवाज़ा है जहाँ सिर्फ और सिर्फ रोज़ेदार गुजरेंगे, वो उनके जन्नत में जाने का रास्ता होगा। तो करो कदर रमज़ान की मोमिनो तुम, ये रैयान का है पैगाम अल्लाह अल्लाह। शफाअत के जलवे से रमज़ान सालिक, शफाअत के जलवे से रमज़ान सालिक करेगा तुझे शाद काम अल्लाह अल्लाह। वो रब का अनोखा कलाम अल्लाह अल्लाह, अजब इसका है एहतराम अल्लाह अल्लाह। सुभान अल्लाह, हम नगमा कुरानी और हर फर्द को हम इसका أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم وإذا سمعوا ما أنزل إلى الرسول ترى أعينهم تفيض من الدمع مما عرفوا من الحق يقولون ربنا آمنا فاكتبنا مع الشاهدين وما لنا لا نؤمن بالله وما جاءنا من الحق ونطمع أن يدخلنا ربنا مع القوم الصالحين فأثابهم الله بما قالوا جنات تجري من تحتها الأنهار خالدين فيها وذلك جزاء المحسنين والذين كفروا وكذبوا بآياتنا أولئك أصحاب الجحيم يا أيها الذين آمنوا لا تحرموا طيبات ما أحل الله لكم ولا تعتدوا إن الله لا يحب المعتدين وكلوا مما رزقكم الله حلالا طيبا واتقوا الله واتقوا الله الذي أنتم به مؤمنون لا يؤاخذكم الله باللغو في أيمانكم ولكن يؤاخذكم بما عقدتم الأيمان فكفارته إطعام عشرة مساكين من أوسط ما تطعمون أهليكم أو كسوتهم أو تحرير رقبة فمن لم يجد فصيام ثلاثة أيام ذلك كفارة أيمانكم إذا حلفتم واحفظوا أيمانكم كذلك يبين الله لكم آياته لعلكم تشكرون يا أيها الذين آمنوا إنما الخمر والميسر والأنصاب والأزلام رجس من عمل الشيطان فاجتنبوه لعلكم تفلحون إنما يريد الشيطان أن يوقع بينكم العداوة والبغضاء في الخمر والميسر ويصدكم عن ذكر الله وعن الصلاة فهل أنتم منتهون وأطيعوا الله وأطيعوا الرسول واحذروا فإن توليتم فاعلموا أنما على رسولنا البلاغ المبين
ليس على الذين آمنوا وعملوا الصالحات جناح فيما طعموا إذا ما اتقوا وآمنوا وعملوا الصالحات ثم اتقوا وآمنوا ثم اتقوا وأحسنوا والله يحب المحسنين. صدق الله العظيم. आपको याद होगा कि कल हमने किस मौजू पे पारा मुकम्मल किया था, छठे पारे में क्या चल रहा था, आखिर पे मैंने क्या बयान किया था। छोटा मोटा टेस्ट भी तो होना होता ना भाई। अल्लाह पाक ने आखिरी आयात में उन ईसाइयों की तारीफ फरमाई जिन्होंने ईमान भी कबूल किया और ईमान वालों को इज्जत भी दी। वो कौन थे? वो नजाशी बादशाह की अल्लाह ने उस तरीके से उन आयतों में तारीफ फरमाई और उनकी तारीफ फिर कयामत तक के लिए कुरान में महफूज हो। क्या था उनकी नेकी? हक को कबूल करने पर अल्लाह ने तारीफ फरमाई। तो अब यहां उनकी कैफियत उन्हीं लोगों की जो ईसाई थे, हक पर थे और फिर अगले हक को कबूल कर लिया। किसको? कुरान अजीम को और साहिब कुरान। वही तसलसल, वही गुफ्तगु अब अगले पारे में आ गई है। आगाज किससे हुआ? वइज़ा समिऊ मा उन्ज़िला, और जब वो सुनते हैं जो उतारा गया रसूल की तरफ, तरा तो तुम देखो, आयुनहुम उनकी आंखें, तफीदु वो उबल रही हैं, मिनत दमई आंसुओं से। तवज्जो रहे, ईसाई हैं, हजूर से आके कुरान सुना, जब कुरान की आयतें हजूर अलैहिस्सलाम ने सुनाई, या दूसरी तरफ वो शान नज़ूल के हजरत जाफर बिन अबी तालिब ने नजाशी बादशाह के दरबार में जब सूरह मरियम की आयतें सुनाई, जिसका कल आपने जिक्र सुना, तो वहां जितने ईसाई आलिम थे वो ज़ारो क़तार रोने लगे। कुरान सुन के रोना किसे आता है? जिसको पता चलता है कि ये कलाम किसका है, जिसको पता चलता है कि इसके अंदर एजाज क्या है, जिसको पता चलता है कि इसकी तासीर क्या है, वो अंदर उतरता जाता है और अंदर को धोता जाता है। हमें क्या पता कुरान क्या चीज है? हमें तो थोड़ी देर बैठ के सुनना पड़ जाता है, तो हम पता नहीं कितने लोग तो मोहब्बत में कायम रहते हैं और कितने लोग पहलू बदलने लग जाते हैं, मुश्किल होने लग जाते हैं, इसलिए कि हमें उसका अंदाजा ही नहीं कि ये कितनी अजमतों वाली किताब है और किसकी किताब है। और यही हमारी कोशिश है कि हम नगमा कुरानी दुनिया को और हर फर्द को दीवाना बना दें। जब दीवानगी आएगी तो रोना तो आएगा, जब दीवानगी आएगी तो आंखों से आंसू तो निकलेंगे, जब दीवानगी आएगी तो अपनी कसम कुर्सी, अपनी मुफलसी, अपनी कम माएगी और रब्बे करीम की अजमतों का जब कंपैरिजन किया जाएगा और अपने आप को देखा जाएगा तो रोना तो आएगा। हम कहाँ और रब का कलाम कहाँ? तो उनकी आंखें उबल रही हैं आंसुओं से, मिम मा आराफू, इसलिए कि वो पहचान गए किसको? मिनल हक्की हक, उन्हें पता चल गया कि वाकई ये रब की किताब है और ये नबी पर सच्ची किताब नाज़िल है, क्योंकि वो पहली किताब के आलिम थे। तो आलिम ही इल्म को समझेगा ना, और यही तो हमारी कोशिश है। और अभी भी मैंने गुफ्तगू की कि अगर सारी औलाद को नहीं तो कम से कम एक औलाद को आलिम दीन बना लो। खुदा की कसम, पूरे खानदान में एक आलिम दीन हुआ और आपने उस आलिम दीन से रहनुमाई लेके जीना शुरू कर दिया तो सारा खानदान उस आलिम दीन के पीछे जन्नत में। तो उन्होंने हक को पहचान लिया, इस वजह से कुरान सुनते जाते आंखों से आंसू बहते जाते। यकूलूना, जब सुना ना समझ आई, यकीन आया तो यकूलूना कहने लगे, रब्बना
हमारे रब आमन्ना, हम तो ईमान ले आए, मिनट नहीं लगा, कुरान सुना, आयतों के हक की पहचान हुई, तो फौरन कहा आमन्ना, या अल्लाह हम ईमान ले, हमने कबूल कर लिया तेरा कलाम, फक्तुबना मा शाहिदीन, लिहाजा अब तू हमें हक के गवाहों के साथ लिख ले, हमें गवाहों में लिख ले। ये उन लोगों ने खुद दुआ मांगी वहां बैठ के हजूर के सामने। मैंने अर्ज किया कि इसकी दो जो शान नजूल बयान किए मुफस्सरीन, एक वो जो कल वाला था नजाशी बादशाह के सामने तिलावत का करना, और दूसरा ये है कि एक मर्तबा उसी हबशा से एक वफद हजूर नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की खिदमत में हाजिर हुआ। वो सारे लोग इकट्ठे होके आए कि हम चलें आखिरी रसूल आखिरी नबी की बारगाह में चल के बातचीत करें, देखें सुने कि सब क्या है, इतना सच है कहाँ सच नहीं है। और ये 70 आदमी थे 70, ठीक है, ये 70 आदमी ताजदार रिसालत की बारगाह में आए। और क्या वो लम्हा था, क्या उनके नसीब थे और क्या उनके वक्त की बुलंदी थी कि यहाँ हुजूर सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने किसी सहाबी को किसी खुशहाल कारी को ये नहीं फरमाया कि आओ जरा मेरे पास बैठो, ये लोग हमारा कुरान सुनने आए हैं तो तुम जरा इसे कुरान की तिलावत सुनाओ। आपने ये नहीं फरमाया, बल्कि वो 70 आदमी जब हजूर के सामने बैठे तो हजूर ने खुद सूरह यासीन मंजर को तसव्वुर में लाई। सोचिए, गौर कीजिए, मोहब्बत की नजर से देखने की कोशिश कीजिए, हजूर सूरह यासीन पढ़ रहे होंगे और ईसाइयों का वो वफद सामने बैठ के हजूर से सूरह यासीन सुन रहा हो, तो फिर कैसे ना होता कि वो सबके साथ ये कहते कि रब्बना आमन्ना फक्तुबना मा शाहिदीन। सुभानअल्लाह, आपने जब सूरह यासीन की तिलावत फरमाई तो सारे का सारा मजमा पूरा वफद जारो कतार रोने लग गया। तो इस आयत करीमा में वाइजा समीउ मा उनज़िला इला रसूल में उस वाक़े का इशारा है। अब मैं पूछती हूँ आपसे, सारी जिंदगी आपके साथ में पारा पड़ा, कभी पता चला कि इसके अंदर क्या लिखा है, कितना हसीन मंजर इसके अंदर छुपा हुआ है? नहीं। तो बस यही तो हमें पढ़ना है, इसीलिए तो हमें इस घर में आना है, इसीलिए तो हमें यहाँ ताल्लुक जोड़ना है कि काश जिंदगी में एक बार तो हम पढ़ लें और सुन लें कि हमारे कुरान में लिखा क्या है। तो इसी के बारे में अल्लाह ताला ने तवज्जो दिलाई अपने महबूब की, फरमाया कि ए हबीब जरा इन आने वालों को देखो तो सही, इनकी कैफियत तो देखो कि आप कुरान पढ़ रहे हो और इनकी आंखें उबल रही हैं आंसुओं से, इनकी आंखों से आंसू बह रहे हैं। क्यों, कब आंसू बहते हैं? जब बात दिल पे असर करती है। तो इन्होंने हक को पहचान लिया है और फिर इकरार भी कर लिया है, इस बात का, ईमान लाने का, हक को पहचानने का। तो याद रखिए कि जब कोई मोहब्बत रसूल या अल्लाह की मोहब्बत या अल्लाह की बख्शिश या दोजख से निजात को याद करके दोजख से माफ़ी मांगते हुए या जन्नत के इश्तियाक में, जब इनमें से किसी कैफियत में हमारी आंखों में आंसू आ जाते हैं तो समझ लो कि अल्लाह की रहमत हासिल हो अल्लाह की रहमत नाज़िल हो रही है जिसकी वजह से आपकी आंखों में आंसू आ रहे हैं। और ये आंसू, ये सिर्फ रोना नहीं रहता, इन कैफियतों में रोना खालिस अल्लाह की इबादत बन जाता है। खालिस क्या बन जाता है? अल्लाह की इबादत बन जाती है। यही वजह है कि अल्लाह पाक ने अपने महबूब को मुखातिब करके उनकी तरफ तवज्जो दिलाई कि जब आप अल्लाह का जिक्र सुनते हैं आपको सुरूर मिलता है, आपको लज्जत मिलती है, अल्लाह से मोहब्बत का एहसास पैदा होता है।
तो जिस तरह सुबह के वक़्त में ठंडा ठंडा मौसम, जिसमें पौधों के ऊपर शबनम और औस पड़ी होती है और मामूली मामूली सी हवा जो जिस्म के आर पार हो के सुकून और सुरूर देती है, और उस वक़्त में आप देखें कि फूलों वाले पौधे या छोटी छोटी टहनियाँ दरख्तों की वो बड़े अंदाज के साथ आहिस्ता आहिस्ता खराम नाज कर रही है। जिस तरह वो बड़े शानदार मंजर में हिल रही होती है ना, अल्लाह के नेक बंदे की ये पहचान होती है। जिस तरह वो हरकत करती है, अल्लाह का कलाम सुन के बंदे का दिल इस तरह हरकत करने लगता है। ये जो कभी कभी हरकत ज्यादा हो जाती है ना, ये भी उसी रहमत की हरकत होती है। अल्लाह करे कि उस रहमत की पहचान हमें हो जाए और हमें वो दौलत नसीब हो जाए। तो अल्लाह के बंदों का ये तरीका रहा है कि जब वो कुरान पढ़ते हैं वो रोते हैं। आप कभी आज भी नेट पर या किसी रिकॉर्डिंग में अरब कारियों का कुरान सुने ना, अरब कारियों का कुरान, आप देखेंगे कि वो धाड़े मार मार कर कुरान के अंदर रोते हैं। वो खुद भी रोते हैं और मजमा जो हजारों का होता है वो सारा मजमा धाड़े मार के रोता है। जरा सोचे तो सही, हमारी क्या औकात, रब का कलाम और उसकी रहमत हमारे ऊपर नाजिल हो रही हो तो रोना आएगा कि नहीं। तो उलमा ने कुरान पढ़ते हुए रोने की तरगीब दी है, कुरान पढ़ते हुए रो, आंखों से आंसू बहाओ कि ये रब की रहमत को दावत देना है। और अगर रोना ना भी आए तो जहां कहीं दोजख, दोजख की बात तो समझ में आई जाती है ना, दोजख का नाम अजाब का नाम तो हम पहचान लेते हैं। अगर और समझ ना भी आए, इसी तरह जन्नत का लफ्ज आए तो हम पहचान लेते हैं। तो इतना हम कर सकते हैं कि जब अजाब और दोजख की बात आए, जहन्नम की बात आए, आग की बात आए, तो समझ लो ये रब की नाराजगी और गजब की बात है। वहां पे डर जाओ, वहां रोने वाली शक्ल बना लो, डरने वाला हुलिया बना लो। और जब जन्नत की बात आए तो उम्मीद के साथ खिल उठो। अगर तर्जुमा नहीं भी आता तो ये दो कैफियतें आप सीख सकते हैं, इनको सीख के कुरान की तिलावत करें। मगर याद रखिए कि कुरान के लफ्ज हमारी जुबानों से सही निकलेंगे तो कैफियतें बनेंगी ना, जब कुरान ही सारा गलत मुंह से निकलेगा तो कैफियतें कैसे बनेंगी। दावत फिक्र है कि नहीं, अल्लाह करीम हमें ये बात समझने की तौफीक दे। वमा ला नुमिनु बिल्लाह, और हमें क्या हुआ कि हम ईमान न लाए। बिल्लाही अल्लाह पर, वमा जा अना मिनल हक, और उस पर जो हमारे पास हक आया, वना तमाउ आई युद खिला ना, और हम तमा करते हैं कि दाखिल करे हमें रब्बुना हमारा रब, माल पाओ मिस सालेहीन नेकों के साथ। इसीलिए हमें ये सिखाया गया कि तमा करना है तो दुनिया का तमा मत करो, दौलत का हवस का तमा मत करो, बल्कि अल्लाह की रहमत और नेकियों की तमा करो। वो मकबूल है और जो तुम करते हो वो मर्दूद है। फअसाबहुमुल्लाह, तो अता किए उन्हें या पहुंचाए उन्हें अल्लाह ने, बिमा कालू, उनके इस कहने की वजह से। क्या उन्होंने कहा कि अल्लाह हमें जन्नत अता करे, हमें ये तमा है, हम इसलिए ईमान लाए, और अल्लाह हमें नेकों के साथ दाखिल करे, हम इसलिए ईमान लाए। तो फिर अल्लाह ने उनकी दुआ सुनी तो अल्लाह ने उनको वो कुछ अता कर दिया जो उन्होंने मांगा। क्या? जन्नतिन तजरी मिन तहतिहा अनहार। अब ये देखे, मैंने तर्जुमा नहीं सुनाया, नहीं सुनाया ना, जन्नत का और नहरों का नाम सुन के आप समझ गए ना कि ये जन्नत की बात है। तो बस इतना ही समझ के खुद कुरान पढ़ना शुरू कर दे, आपको लुत्फ आने लग जाए। वो जन्नत है जिनके नीचे नहरें बहती हैं, खालिदीन फीहा,
वो हमेशा रहेंगे उन जन्नतों में। क्यों? वज़ालिका जज़ाउल मुहसिनीन। इसी तरह अल्लाह ताला नेकोकारों को बदला अता करता है, या यही होता है बदला नेकोकारों का। और दूसरी तरफ वल्लज़ीना कफ़रू वकज़्ज़बू, और वो बदबخت जिन्होंने कुफ्र किया और झुटलाया, भी आयातिना हमारी आयतों को, उलाइका अस्हाबुल जहीम। अब ये देखिए, आपको समझ आ गई कि मैंने जहीम कह के दोज़ख की बात की है, मैंने अजाब की बात की है। तो अल्लाह पाक उनको क्या करेगा और कहाँ भेजेगा? उलाइका अस्हाबुल जहीम, ये आग वाले, इनकी पहचान ही आग वाले। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, ला तुहर्रिमू तोय्यिबाती, मत हराम ठहराओ सुथरी चीजों को, मा अहल्लल्लाहु लकुम, जो अल्लाह ने तुम्हारे लिए हलाल की, वला तअतदू, और हद से मत पढ़ो, इन्नल्लाहा, बेशक अल्लाह, ला युहिब्बु, नहीं दोस्त रखता या नहीं पसंद फरमाता, अल्मुअतदीन, हद से बढ़ने वालों को। वकुलू, और खाओ, मिम्मा, उसमें से, रज़क़कुमुल्लाह, जो अल्लाह ने तुम्हें अता किया, हलालन हलाल, तय्यिबन, पाक या सुथरा। वत्तकुल्लाह अल्लज़ी, और उस अल्लाह से डरो, अंतुम बिही मुहमिनून, जिस पर तुम ईमान रखते हो। ईमान रखने का ये तकाजा है कि फिर हर उसकी बात भी मानी जाए और उसका खौफ भी रखा जाए। तो ये नहीं कि मनमानी अपनी की जाए और लेबल ईमान का लगाया जाए, जैसे हम सारे करते हैं, जो दिल में आता करते हैं, लेकिन बात हो तो हम गुस्से से लाल पीले हो जाते हैं, तुम्हें नज़र नहीं आता, हमारे ईमान में तुम्हें शक है, भी शक नहीं पक है, ये कौन सा ईमान है? अल्लाह ने इस ईमान के कबूल करने की कोई बात की है? ईमान वही ईमान है जिसकी अलिफ में, या में, मीम में, फिर अलिफ में, नून में, अल्लाह की मोहब्बत ही मोहब्बत डर जाए और अताअत ही अताअत फूट फूट के भरी हो, ईमान वो है। इसके बगैर ईमान नहीं है, बस सिर्फ टाइटल है, और टाइटल का कभी भरोसा नहीं हुआ करता। तो यहाँ पे हमें क्या फरमाया नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने? हमें एतदाल का हुक्म दिया, और इबादत करने में अपने आप को बहुत ज्यादा मुशक्कत में डालने से मना किया कि अगर अल्लाह की तरफ लगो तो इतने ना लग जाओ कि घर बार ही छोड़ दो, बीवी बच्चे छोड़ दो, औलाद को छोड़ दो, किसी से बात तक ना करो। नहीं, ऐसी औलाद, ऐसी इबादत भी ना करो, और ऐसी बेएतदाली और नाफरमानी भी ना करो कि सारी दुनिया तुम्हें नमाजी बनने का कहती रहे, रोज़ा रखने का कहती रहे, तुम्हारे कान पर जूं भी ना रहेंगे। ये दोनों तरीके गलत हैं। एतदाल से चलो, बराबर चलो, लगातार चलो। और हलाल चीज़ों को तर्क करने का शरई हुक्म क्या है? कोई भी चीज़ जो अल्लाह पाक ने हमारे लिए हलाल की है, उनका करना, यानी खाना पीने वाली अगर चीज़ है तो खाना पीना, इस्तेमाल वाली है तो इस्तेमाल करना, ये कोई फ़र्ज़ और वाजिब नहीं होता। लेकिन जिस तरह हराम को गुनाह और नाफरमानी समझकर तर्क किया जाता है, इस तरह हलाल चीज़ों को तर्क करने की इजाज़त नहीं। क्या मतलब? अगर कोई चीज़ आपको पसंद नहीं है और आप लेते नहीं हैं, ऐसा होता है ना, किसी चीज़ का टेस्ट पसंद नहीं है, आप कहते हैं मैं तो ये सब्ज़ी नहीं खाती, तो ठीक है ना खाएं, लेकिन कद्दू शरीफ के लिए क्या कि देखो ज़रा क्या हाल होता है। हाँ, जिसको नबी ने इज्जत बख्शी है तो उसे इग्नोर नहीं कर सकते। और बाकी कोई चीज़, मतलब आप नॉर्मली तबीयत के मुताबिक अगर आप कहते हैं कि मैं नहीं खाती, मेरी तबीयत नहीं मानती, तो ठीक है, आपके ऊपर कोई हुक्म नहीं लगता। लेकिन आप ये कहें कि मेरे लिए खाना जायज़ ही नहीं, तो आपने अल्लाह के हुक्म का इनकार कर दिया और कुफ्र किया। इन बातों का ख्याल रखना ज़रूरी है। तो
तो वैसे नॉर्मली अगर कोई चीज़ आप इस्तेमाल नहीं करते तो इसमें कोई हर्ज की बात नहीं। और हलाल चीज़ के मुतल्लक बतौर मबालगा ये कहने की इजाज़त नहीं। जैसे कहते हैं ना कि बाज़ ये लोगों की इस्तिला होती है कि मेरे होते थे हराम है, तेरे घर का पानी पीना हराम है, बेटी के घर जाके खाना खाना हराम है, ये कौन सा दीन है भाई? ये सब जहालतें हैं। ऐसा लफ्ज़ बोलना हलाल चीज़ के लिए, हलाल रिस्क के लिए, बंदों के हकूक के लिए या किसी भी रिश्ते के मुतल्लिक ऐसी बात करना, इस तरह सब शरीयत की तोहीन है। इसकी हमें कतान इजाज़त नहीं है। हाँ, आपका मूड नहीं है, आपकी तबीयत नहीं है, आपका मिजाज नहीं है, आप नहीं खाते तो ठीक है, मगर ऐसे सख्त लफ्ज़ कहना अल्लाह की शरीयत के मुकाबले में, ये आपको कहीं का नहीं छोड़ेंगे, इसकी शरीयत इजाज़त नहीं देगी। अब बाज़ औक़ात अल्लाह के वली सूफियाए किराम या कोई हकीम तबीब हमें किसी चीज़ से मना करते हैं या ख़ुद कोई चीज़ इस्तेमाल नहीं करते, तो इसका ये मतलब नहीं कि वो शरीयत में मुदाखलत कर रहे हैं, हरगिज़ नहीं। उसका ये मतलब होता है कि बाज़ औक़ात कोई चीज़, मिसाल के तौर पे अगर एक अल्लाह का वली मुजाहदे में है, मराकबे में है, एक लंबी अपनी इबादत और चिल्ले में है, वो समझते हैं कि मैं ये चीज़ खाता हूँ, ये चीज़ बादी है, ठंडी लगती है, प्रॉब्लम करती है, तो वो चीज़ खाना बंद कर देता है, इसमें कोई कबाहत नहीं। एक हकीम आपको ये कहता है कि आपको जो बीमारी है, मिसाल के तौर पे जोड़ों की बीमारी है, जोड़ों में दर्द की बीमारी है, कोई सब्ज़ी कोई चीज़ ऐसी है जब भी आप खाते हैं आपका दर्द बढ़ जाता है, तो हकीम कहता है कि अब आपने सारी ज़िंदगी ये चीज़ नहीं खानी। इसका क्या मतलब है कि उसने शरीयत को बदल दिया? नहीं, उसने आपकी तबीयत के पेश नज़र कोई चीज़ आपको बंद की है, वो आपको सूट नहीं कर रही, लिहाजा आप उसको नहीं खाएंगे, तो ये शरीयत का इनकार नहीं होगा, बल्कि ये मसलहत और सेहत की बेहतरी के लिए है, इसको हम शरीयत में पाबंदी नहीं कहेंगे और इसको छोड़ देना गुनाह भी नहीं होगा। ये बात अच्छी तरह समझ लीजिए, ये इस आयत की तफसीर में हमें ये सारी बातें पता चल गई। और हलाल चीज़ों को हराम करार देने के बारे में एक बड़ा मसला ये भी है कि पाकीज़ा चीज़ों को हराम करार देने से अल्लाह ने या कुरान में मना किया, इससे उन लोगों को इबरत हासिल करनी चाहिए जो अल्लाह के नेक बंदों की तरफ मंसूब करके हर चीज़ पर हराम के फतवे देने लग जाते हैं और हर चीज़ उन्हें शिर्क लगने लग जाती है। यानी अल्लाह के वली ने कोई बात कही, अल्लाह के वली के पास गए, उससे मदद लेने गए, उससे दुआ कराने गए, तो बहुत सारे लोग उठ के इस पे एतराज़ करना शुरू कर देते हैं कि भाई वो अल्लाह को छोड़ के वहाँ गए, वहाँ जाके वो मांगते हैं, वहाँ जाके दुआ करते हैं। पहली तो बात ये कि हमारा तरीक़ा शरीयत के मुताबिक होना चाहिए, दूसरी बात ये कि जब शरीयत के मुताबिक हम अगर किसी भी बंदे से वक्ती तौर पर कोई भी हेल्प लेते हैं तो क्या दुनिया के कामों में हम हेल्प नहीं लेते? तो वहाँ पे फतवा नहीं लगता। देखिए, हेल्प तो ये भी है कि आप रोड के ऊपर एक आटे की बोरी या चावल की बोरी रख के खड़े हैं, आपसे उठाने नहीं होती। आपके पास कोई बंदा आया गुजरा, आपने कहा भी बहन या भाई तरह ये मेरे सर पे रखवा दे, मदद ली कि ना ली? तो जो बंदा शिरक कहता है इसको किसी से मदद लेने को, उसे चाहिए कि हाथ मार के बोरी नीचे गिरा दे, तूने शिरक किया, चाहिए ना? लेकिन वहां तो कोई भी ऐसा नहीं करेगा। तो चीज़ें सीखना ज़रूरी है, दीन की रूह को समझना ज़रूरी है, वरना गुमराही के सिवा हमारे हाथ कुछ नहीं आएगा। ला युआखिज़ुकुमुल्लाहु, नहीं पकड़ता या नहीं गिरफ्त करता तुम्हारी अल्लाह बिल्लग्वी, लग्व या फजूल किस्म की, फी अईमानिकुम, तुम्हारी कस्मों पर, वलाकिन युआखिज़ुकुम, और हाँ गिरफ्त करता है या पकड़ता है तुम्हें, बिमा अक़्दतुम, जो मजबूत किए हैं तुमने, अल ईमान, अपने हलफ या अपने कस्में, वकफ़ारतुहु, तो ऐसी कसम का कफ़ारा, इतआमु, खाना खिलाना है, अशराती मसाकिन, 10 मिस्कीनों को, मिन औसती, अच्छे अच्छे दर्जे का, मा तुतइमून,
जो तुम खिलाते हो या जैसा खिलाते हो अहलीकुम अपने घर वालों अपने खानदान वालों को। तवज्जो है औ किस्वातुहुम या दस मिस्कीनों को लिबास पहनाना है कसम के कफारे में, वैसा ही लिबास जो अच्छा लिबास समझा जाता है, नाकिस हकीर पुराना बेकार नहीं। औ तहरीरु रकबा या कसम के कफारे में एक गुलाम को आजाद करना है, फमल्लम या जिद जो कोई इनमें से कुछ भी ना कर सके, फसियामु तो वो रोजे रखे, सलासत अय्याम तीन दिन का मतलब है लगातार छोड़ के नहीं, ज़ालिका कफ़ारतु ये कफ़ारा है, अयमानिकुम तुम्हारी कस्मों का, इज़ा हलफ़तुम जब तुम कस्में उठा लो या हलफ उठा लो, वहफ़ज़ु अयमानकुम और तुम्हारे लिए ज़रूरी है कि तुम अपनी कस्मों की हिफाजत करो, कज़ालिका युबय्यिनुल्लाहु यूं ही या इसी तरह बयान फरमाता है अल्लाह तुम्हारे लिए आयात ही अपनी आयतें, लअल्लकुम तशकुरून ताकि तुम उसके शुक्र गुजार बंदे बनो। अब जल्दी से मुख्तसर तरीके से मैं आपको कसम के बारे में अर्ज कर दूं, पहले भी मैं कई बार बता चुकी हूँ, वैसे कसम कसम खाना, अल्लाह की कसम मैंने कहा, अल्लाह की कसम ये हो गया, खुदा की कसम वो हो गया, कुरान की कसम ये हो गया, ये सारी लगन कसम है, ये फजूल कस्में हैं, इनका कोई कफारा नहीं है लेकिन इनसे परहेज करना चाहिए, ये आदत छोड़नी चाहिए, समझ आ गई, बात बात में कसम खाने की आदत ये लग्व आदत है लेकिन इस पे कोई कफारा नहीं है, आदत गलत है, आदत को छोड़ने की कोशिश करनी चाहिए। जो बंदा बहुत ज़्यादा कस्में खाता है हदीसे पाक में आया कि वो मुनाफिक होता है, जो मोमिन है मोमिन की अपनी बात में इतना वकार होता है तो उसे कसम खाने की जरूरत ही नहीं होती। अपना एतबार रखो, जब आपका एतबार होगा तो आपको कस्में खाने की जरूरत क्या है, कस्में खाने की जरूरत पड़ती तब है जब बंदा कमजोर होता है, और ये मुनाफ़त की अलामत है, इससे बचिए। जिन लोगों को आदत है वो आदत खत्म करने की आज से कोशिश करें इंशाअल्लाह। अब जो कसम है, एक कसम है कि आपने किसी के बारे में कसम खाई कि अल्लाह की कसम मुझे पता है कि वो वाकई ऐसा है, अगर तो आपको वाकई पता है, अगर तो वाकई पता है और आपने ऐसी कसम खाई है तो फिर तो ठीक है, लेकिन अगर वो बात उलट है, आप कसम उलट खा रहे हैं, आपको इसका गुनाह है, आपको इसका गुनाह है, उस पर आपको तौबा करनी चाहिए, इसका कफारा नहीं है। और अब रही बात अगले टाइप की, आपने कसम खाई तो मैं जब तक जिंदा हूं मैंने कसम खा ली है तेरे घर पैर नहीं रखना, तेरे मुंह नहीं लगना, हमारी कसमें सबसे बड़ी यही होती है, तो बाद में रोने बैठ जाना है, लड़ाई हुई बहन भाई की कसम खा ली, जब तक जिंदा हूं तेरे घर नहीं आऊंगी, तेरे मुंह नहीं लगूंगी, तेरा पैसा नहीं लूंगी, कुछ नहीं करूंगी। दो हफ्ते बाद पता चला कि भाई अस्पताल है, सर पे बाजू रखा और सीधी अस्पताल पहुंचे। अब जो इस तरह की कसमें है ना, इन कसमों का कफारा है। अगर आपने किसी हराम काम के लिए कसम खाई है तो फौरन आपके लिए लाजिम है कि कसम तोड़ दो, हराम काम को पूरा करना कतान जायज नहीं है। आपने किसी हराम काम की कसम खाई है, बहुत सारी औरतें आती हैं कभी वो जी मेरे घर में बच्चा नहीं पैदा होता तो मेरा पोता होगा तो मैं सातां पिंडा जो खैर मांग के, तुझे कोई पूछे भी तेरा दिमाग खराब है, अल्लाह तुझे इतनी बड़ी नेमत दे रहा है तो वो तुझे कपड़े नहीं दे सकता, ये खराफात हैं, ये वाहियात काम है सारे, इनकी कोई वैल्यू शरीयत में नहीं है। इसी तरह शरीयत में कोई एक चीज मैंने पहले जिक्र किया हलाल तैयब चीज है, आपने कसम खा ली कि मैं सारी जिंदगी अपनी जुबान पे गोश्त की बोटी नहीं रखूंगी, अल्लाह ने हलाल बनाई आप क्यों कसम खा रहे हैं, आप गुनाहगार हो रहे हैं, ऐसी कसमें तोड़ने के लिए पाबंदी है कि इन कसमों को तोड़ो, इन कसमों को तोड़ो, और तोड़ने का तरीका क्या होता है, इसका कफारा दिया जाएगा। इसी तरह ये जो हकूकुल इबाद है, बहन भाइयों के रिश्तेदार यहाँ हैं, इनके
मुकाबले में इनकी मुखालफत में ऐसी कस्में उल्टी सीधी खा लेना या ऐसी और आप समझ लें कि ऐसी कोई भी कस्में हैं, इनको अगर हराम है तो तोड़ना ज़रूरी है और अगर दुरुस्त हैं तो उन पर अमल करना ज़रूरी है। जब आप किसी भी कसम को तोड़ेंगे तो ऐसा नहीं है कि जैसे आप ये कहें कि मैंने कसम तोड़नी है तो पहले मैं कसम का कफारा अदा करूँ, नहीं, किसी चीज़ को जोड़ा तब जाता है जब वो टूट जाए। ऐसा नहीं है कि ठीक ठाक गिलास नया है उसको लेके एल्फी लगाना शुरू कर दें आप, ऐसा होता है? हाँ, वो टूटेगा तो आप उसको एल्फी लगा के जोड़ेंगे, तो कसम भी जब टूटेगी तो उसका कफारा होगा, तो पहले कसम तोड़ना होगा। कसम तोड़ने के बाद आप क्या करेंगे, क्या तरतीब बताई मैंने, इत्आम अशरत मसाकीन, 10 मिस्कीनों को खाना पेट भर के खिलाना, मुकम्मल खाना पेट भर के 10 मिस्कीनों को। अगर खाना नहीं खिला सकते तो फिर वो जो 10 फितराने मैंने पिछले दिनों में बताया था, 10 फितराने, एक दिन का खाना एक दिन का फितराना है, उसके बराबर आप 10 मिस्कीनों को 10 फितराने दे देंगे। मिसाल के तौर पे 320 फितराना है तो 10 से ज़रब दें 3200, 3200, ये आपकी कसम का आज के इस साल में कफारा है। या और किस वक्त हम, या 10 लोगों को कपड़े लेके दो कफारे में, 10 बंदों को कपड़े लेके दो, कपड़े लेके दो या एक मुनासिब जो रेट अच्छे कपड़ों का है उसकी कीमत उनको अदा कर दो। और तहरीर रकबा, गुलाम आज़ाद करने का अब दौर ख़त्म हो गया, वो हम नहीं कर सकते, वो बात ख़त्म हो गई। आगे क्या है, अगर इनमें से कुछ भी नहीं कर सकते, कर सकने का मतलब क्या है, आप गरीब इतने हैं, खामखा गरीब नहीं बनना, आप वाकई गरीब इतने हैं कि 10 बंदों को खाना भी नहीं खिला सकते, 10 को कपड़ा भी नहीं लेके दे सकते और रोज़ा वो जो गुलाम आज़ाद है वैसे नहीं हो सकता, तो फिर क्या करें, फिर लगातार 1-2-3 रोज़े रखें, अल्लाह से माफ़ी मांगे, इस्तिग़फ़ार करें, ये आपकी कसम का कफ़ारा हो जाएगा। समझ आ गई बात, मसला अच्छी तरह समझ लिया आपने जी। या अय्युहल्लज़ीना आमनू, ए ईमान वालों, इन्नमल ख़म्र, बेशक शराब, वल मैसिर और जुआ, वल अनसाब और बुत, वल अज़लाम और पांसे डालना, पांसे डालना यानी फाल निकालना, और ये जो माशाल्लाह काफ़ी सारे बुजुर्ग बैठे हैं ना, जब परेशान होते हैं तो आगे कहते हैं बाजी जी ज़रा किताब कढ़ी हो, कितों कढ़ी है जी, ये आपकी तरबियत है, इसको अपनी किताब से निकाल दीजिए, बाहर निकाल दीजिए, इसका शरीयत के अंदर कोई तसव्वुर नहीं, फला चीज़ पता करके बता दें वो हमारे लिए अच्छी है कि नहीं, ये गैब की खबर है, इसकी कोई इजाज़त नहीं है, अपने कॉन्सेप्ट ठीक कर लीजिए। हाँ, इस्तिखारा करना एक और चीज़ होती है, इस्तिखारे का मतलब है 1-2-3 काम आपने डिसाइड किए, अब आपको समझ नहीं आ रही कि मैं क्या करूँ, एक करूँ, दूसरा करूँ, तीसरा करूँ, तो फिर आप अल्लाह से मशवरा लें कि मेरे लिए क्या बेहतर है। इसी तरह रिश्ता करना है तो पहले जाके लड़की को लड़के को अच्छी तरह देखें, ख़ानदान को देखें, उनके बारे में मालूमात करें, आप अपनी तरफ से मुतमईन हो गए हैं तो अब अल्लाह से भी मशवरा कर लें। यहाँ क्या होता है, उबाजी जी फलां रिश्तेदार को बड़ा चंगा रिश्ता है, ज़रा देख के दसो देगा कि नहीं ये कोई शरीयत नहीं है, आज इत्तेफाक से वो मौजू आ गया तो मैं समझाना ज़रूरी समझती हूँ, ये कोई शरीयत नहीं है, ये कोई तालीम नहीं है, हमें इस तरह चलने का हुक्म नहीं दिया गया। आपको अल्लाह ने शऊर अकल समझ क्यों दी है, आप उससे फैसले करें, समझदार से मशवरा करें, फिर सबसे ऊपर रब्बे करीम से मशवरा करें, ठीक है, इस्तिखारा इसको कहते हैं। अगले वाकयात को मालूम करना, कोई करेगा कि नहीं, कोई देगा कि नहीं, कोई मानेगा कि नहीं, या खुद आके दे दे, नहीं, ये कोई शरीयत नहीं है, हमारी शरीयत की ये कोई तालीमात नहीं है। इन सब चीज़ों से तौबा कीजिए,
जो इस्तिखारा है वो बस इस्तिखारा है। गैब की खबरें, आगे वाले वक्त के हालात मालूम करना, सितारे मालूम करना, नजूमियों के पास जाना, ये सब हराम का है। इनसे तौबा कीजिए और आइंदा जो शरई तरीका है उसको इख्तियार कीजिए। तो अब देखिए कुरान ने क्या कहा। कुरान ने कहा रिज सुन, ये सब क्या है, ये नापाक काम है सारे। मिन आमाल शैतान, ये शैतानी काम है, शैतान तुम्हें इस तरफ लगाता है। फजतनिबूहु, इनसे बचो, इज्तिनाब करो। लअल्लकुम तुफ्लिहून, ताकि दोनों जहानों में कामयाब हो जाओ। तो यहां पर शराब पीने को नजस और नापाक काम कहा गया, जुआ खेलने को नजस और नापाक काम कहा गया, फाले डालने को और बुतों की पूजा करने को, सब कामों को नजस और नापाक काम कहा गया। इनसे बचना हर लिहाज से हमारे लिए ज़रूरी है, क्योंकि ये कुरान का हुक्म है। बाकी अब इनकी अंदर बहुत सारी तफासील है जो इतनी मुख्तसर सी मजलिस में तो बयान नहीं हो सकती, लेकिन पता चल गया ना तो ये चीज़ें हराम है। अब जिसको जिस मसले के पूछने की ज़रूरत है वो अपने मुताबिक अगले वक्त में वो पूछे और अपना कॉन्सेप्ट क्लियर करे। इन नमा यूरीद शैतान, अभी पीछे क्या गुजरा, मिन आमाल शैतान, ये शैतानी काम है। शैतान ये काम क्यों डालता है हमारे दिलों में, क्या मसला है उसको। इन नमा यूरीद शैतान, शैतान चाहता ये है कि वो डाल दे बैनकुम, तुम्हारे दरमियान, अल अदावता, दुश्मनियाँ, वल बग़्ज़ा, और बुग़्ज़। इसमें फिल खमरी वल मैसिर, जुए शराब और जुए के जरिए। आप देखें जो बंदा शराब पिएगा उसकी अकल ठिकाने रहेगी, क्या करेगा, ना माँ को माँ समझेगा, ना बीवी को बीवी, ना बहन की तमीज़, ना बेटी की तमीज़। क्या वाक़ियात होते हैं शराब पीने के बाद, क्या होता है। तो शैतान ने अदावत डलवाई कि नहीं, और जुए में क्या होता है, जो जीत गया उसकी तो चांदी हो गई, और जो हार गया वो जीते उनको उठ के कत्ल के दर पे हो जाता है। मकान बिके बरादरी में दुश्मनी, जेवर बिके खानदान में दुश्मनी, कहाँ तक शैतान ने हाथ मारा। देखिए कुरान क्या फरमा रहा है, और वयसुद्दकुम अन ज़िक्रिल्लाह, और क्या करता है वो इसलिए ये सब कुछ करता है ताकि वो तुम्हें अल्लाह के जिक्र से रोक दे, वह अनिस्सला, और नमाज से दूर कर दे। जो लोग ये काम करेंगे कभी नमाज की तरफ नहीं आएंगे। फहल अंतुम मुंतहुन, अल्लाह पूछ रहा है तो क्या तुम बाज आते हो इन कामों से कि नहीं, अगर नहीं आओगे तो सारी बर्बादी तुम्हारे सामने है। वातिउल्लाह वातिउर्रसूल, कहा कि तुम्हारे लिए जो चीज़ है वो है कि अल्लाह की अताअत करो और रसूल की अताअत करो। वाहज़रू, और इन कामों से बचो। फ़इन तवल्लैतुम, फिर अगर तुम फिर जाओ, यानी अल्लाह के हुक्म रसूल के हुक्म से फिर जाओगे, तो फालमू, तो अच्छी तरह जान लो, अन्नमा अला रसूलिना, बेशक हमारे रसूल पर, अल बलागुल मुबीन, बस खुलम खुला वाजे साफ पहुंचा देना है। रसूल ने पकड़ पकड़ के तुम्हें सीधा नहीं करना, और किसी आलिम दीन ने भी तुम्हें पकड़ पकड़ के सीधा, क्योंकि आलिम दीन नबी का वारिस है, जो नबी करेगा वही आलिम दीन करेगा, वो तुम्हें बताएगा, कुरान निकाल के पढ़ के सुनाएगा, हदीस रेफरेंस के साथ पेश करेगा, देखो अल्लाह क्या कह रहा है, देखो रसूलुल्लाह क्या कह रहे हैं। आगे अगर तुम सीधे हो गए तो तुम्हारे अच्छे बख्त और तुम्हारी निजात, अगर नहीं हुए तो रसूल से अल्लाह ने नहीं पूछना कि तेरी उम्मत गलत रास्ते पे क्यों चली, उससे ये पूछना है कि तुमने मेरा हुक्म पहुंचाया था तो रसूल ने पहुंचा दिया। लैसा अलल्लज़ीना आमनू, कुछ गुनाह नहीं उन लोगों पर जो ईमान लाए, वामिलुस सालिहात, और जिन्होंने अच्छे अमाल किए, फीमा तौइमु, इसमें कि जो कुछ उन्होंने चखा
इज़ा मत्तकू जबकि वो डरें, व आमनू और ईमान लाएं, व आमिलुस सालिहात और अच्छे अमाल करें, सुम्मत तकू फिर वो डरें, व आमनू और ईमान लाएं, सुम्मत तकू फिर वो डरें, व अहसनू और नेकी करें। वल्लाहु युहिब्बुल मुहसिनीन और अल्लाह नेकोकारों को पसंद फरमाता है। अल्लाह तबारक व तआला हमें इस पाक कलाम से सच्ची मोहब्बत और इसकी सच्ची प्यारी की तौफीक अता फरमाए। वमा अलैया इल्लल बलागुल मुबीन।